चिड़िया जब दाना चुगती है तो एक एक करके दाना उठाती है, एक ही बार में सारा दाना नहीं उठाती। तो फिर हम क्यों सोचते हैं एक ही दिन में अमीर बनने के लिए? ये सिर्फ तुम्हारी गलतफहमी है। जो तुम्हें करना है वो शुरू करो, धीरे धीरे ही सही। अगर तुम रोज कदम उठाओगे तो एक दिन कामयाब बन जाओगे। जब तक तुम्हें ये नहीं पता कि तुम्हारा गोल क्या है, तुम्हें किस चीज़ में इंटरेस्ट है, तब तक तुम कामयाब नहीं हो सकते। अब ये तो वो बात हुई, पता नहीं जाना कहाँ है तो मंजिल तक कैसे पहुँचोगे। पहले पता करो तुम्हें किस चीज़ में इंटरेस्ट है। वो काम करना बेकार है जिसमें हमारा इंटरेस्ट ना हो।